जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने से पहले गुजारिश करना चाहूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि वीडियो की मालूमात दूसरों तक पहुँचे और लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। जी हाँ, एडलिन सिरप के बारे में आपसे बात करना चाहता हूँ। ये एडलिन सिरप जो है प्रोडक्टिव कफ यानी कि बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल होता है। इसमें 3 अज्जा अमाइनोफिलिन, डिफाइनहाइड्रामीन और अमोनियम क्लोराइड मौजूद होता है जो सांस लेने में सांस को खोलता है ताकि सांस लेने में आसानी हो। एलर्जी, नज़ला और गले की खराश में आराम देता है। बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है। दवाई जो है आमतौर पर बालिग अफराद 2 से 3 मरतबा इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों को जो है डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल कराएं। वीडियो आपको मेरी पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।